अरे यार गाइस, आज मैं अपना ट्रैक्टर चला रहा था, तभी अचानक से ट्रैक्टर बच्चे के हाथ में चला जाता है और बच्चे बोलते हैं इसका पावर टेस्ट करते हैं। तो गाइस मैं भी रेडी हो जाता हूँ। चलो गाइस इस ट्रैक्टर का पावर टेस्ट करते हैं। इसके लिए मैं बहुत सारी बिल्डिंग ब्लॉक्स लेके आ गया और ट्रैक्टर के अंदर रख के इसका पावर टेस्ट करते हैं। तो गाइस थोड़ी सी बिल्डिंग ब्लॉक्स को तो ये इजीली से लेके चला गया। फिर गाइस मैंने थोड़ी बहुत और इसके अंदर रख दी। वाह यार गाइस, ये तो इसको भी लेके चला गया। फिर गाइस मैंने थोड़ी बहुत और रख दी और ये तो इनको भी लेके चला गया। फाइनल में गाइस सभी इसके ऊपर रख देते हैं, फिर चलाते हैं। लेकिन उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब करोगे तभी लेके जाऊंगा। अरे बाप रे, इस ट्रैक्टर का तो टट्टी निकल गया।